और जब रात आगे बढ़ी मैंने महसूस किया कि कुछ वापसियों के साथ नए जख्मी आते वो तो पुराने जख्मों की राख में हल्की सी हवा बनकर दिल को याद दिलाती है कि कुछ कहानियां खत्म नहीं होते, बस हंसता हंसता अपना रंग बदल लेती हैं। थोड़ा भी ऐसी थी खामोश मढ़म, जैसे आसमान ने अपने सारे सवाल किसी तारे के सफर कर दिए हूँ। मैं खिड़की के पास खड़ा हवा की नरम मस में उसकी वासी देखा कुछ तैरने गोश्त छुड़ू रहा था। अजीब बात ये थी कि दिल में कोई नई कसक नहीं थी, कोई ताजा टूट फूट नहीं हुई, बस एक ठहरी हुई धड़कन, एक थमी हुई सांस, जैसे अंदर का सहरा ये मान चुका हो कि कुछ बारिशें सिर्फ यादों में बरस सकती है। मैंने सोचा शायद कुछ वापसियों का मकसद छूट देना नहीं हुआ, वो तो हमें ये समझाने आते हैं कि हम अब बदल चुके हैं, अब पहले जैसे नहीं रहे। पहले हम जख्मों को कहानियां समझते थे, अब कहानियों को थोड़ा खिलते। पहले हम दिल को आवाज देते थे, अब खामोशी को घर बना लिया है। शायद यही वक्त का तरीका बना करने का, हमें मजबूत बनाने का। रात गहरी होती गई और मैंने देखा कि चांद की रोशनी खिड़की से गुजर कर मेरे अभी रास्ता ढूंढ ही हो। मैंने अपनी हथेलियों में उन लम्हों की गिरनी मासूकी में छुपाए थे, जो भी तकलीफें थे मोरे आपस डाल की धूल बन चुके थे। मैंने दिल ही दिल में कहा कुछ वापसी का शुक्रिया भी अदा करना चाहिए, क्योंकि वो हमें दिखाती है कि दर्द अब दर्द नहीं आ। इस रात मैंने सोचा मोहब्बत का सफर भी अजीब है, कभी एक पल में पूरे वजूद को तोड़ देता है और कभी सारी और लड़के से छोड़ने पर भी खामोश रहता है। शायद उसी खामोशी में सुकून का एक हिस्सा छुपा होता है, शायद उसी ठहराव में अंदर का शूर ख्वाबिदा हो जाता है, और शायद उसी लम्हे हम जान पाते हैं कि दिल इतना कुछ सीख चुका है। कुटी बड़ी कचा पेने मिलाई ने नहा पास पाली गया पेने ये कुछ ही धड़क स्थिति कोरी कोई ते सुनते रखके रखने नहीं छुपत साचा ये सोने से तुम्हारी चिंता है, और नाने पूछने ताए रोच और ना है ना। और जब रात आगे बढ़ी मैंने महसूस किया कि कुछ वापसियों के साथ नए जख्मी आते वो तो पुराने जख्मों की राख में हल्की सी हवा बनकर दिल को याद दिलाती है कि कुछ कहानियां खत्म नहीं होते, बस हंसता हंसता अपना रंग बदल लेती हैं। थोड़ा भी ऐसी थी खामोश मढ़म, जैसे आसमान ने अपने सारे सवाल किसी तारे के सफर कर दिए हूँ। मैं खिड़की के पास खड़ा हवा की नरम मस में उसकी वासी देखा कुछ तैरने गोश्त छुड़ू रहा था। अजीब बात ये थी कि दिल में कोई नई कसक नहीं थी, कोई ताजा टूट फूट नहीं हुई, बस एक ठहरी हुई धड़कन, एक थमी हुई सांस, जैसे अंदर का सहरा ये मान चुका हो कि कुछ बारिशें सिर्फ यादों में बरस सकती है। मैंने सोचा
शायद कुछ वापसियों का मकसद छूट देना नहीं हुआ, वो तो हमें ये समझाने आती है कि हम अब बदल चुके हैं, हम पहले जैसे नहीं रहे। पहले हम जख्मों को कहानियां समझते थे, अब कहानियों को धोखा लगे। पहले हम दिल को आवाज देते थे, अब खामोशी को घर बना लिया है। शायद यही वक्त का तरीका बना करने का, हमें मजबूत बनाने का। रात गहरी होती गई और मैंने देखा कि चांद की रोशनी खिड़की से गुजर कर मेरे अभी रास्ता ढूंढ रही हो। मैंने अपनी अखियों में उन लम्हों की गिरनी मासूकी में छुपाए थे, जो भी तकलीफें थे मोरे आपस डाल की धूल बन चुके थे। मैंने दिल ही दिल में कहा कुछ वापसी का शुक्रिया भी अदा करना चाहिए, क्योंकि वो हमें दिखाती है कि दर्द नहीं आ। उस रात मैंने सोचा मोहब्बत का सफर भी अजीब है, कभी एक पल में पूरे वजूद को तोड़ देता है और कभी सारी और हल्के से छूने पर भी खामोश रहता है। शायद उसी खामोशी में सुकून का एक हिस्सा छुपा होता है, शायद उसी ठहराव में अंदर का शूर ख्वाबिदा हो जाता है, और शायद इसी लम्हे हम जान पाते हैं कि दिल इतना कुछ सीख चुका है। कुटी बड़ी कचा पेने मिलाए ने नहा पास पाली गया पेने ये कुछ गिर पिछले दियो कोरी कोई ते ते सल्टते लकन रखने ना ये छुपत साचा ये सोने सनी तुम्हारी चिंतारे करे ना ने पुछने स्टाइल रोच और ना है ना। और जब रात आगे बढ़ी मैंने महसूस किया कि कुछ वापसियों के साथ मेरे जख्मी आते वो तो पुराने जख्मों की राख में हल्की सी हवा बनकर दिल को याद दिलाती है कि कुछ कहानियां खत्म नहीं होते, बस हंसता हंसता अपना रंग बदल लेती हैं। बड़ा भी ऐसी थी खामोश मढ़म, जैसे आसमान ने अपने सारे सवाल किसी तारे के सफर कर दिए हूँ। ले खिड़की के पास खड़ा हवा की नरम मस में उसकी वासीटे का पुस्तक गोश्त छुड़ू रहा था। अजीब बात ये थी कि दिल में कोई नई कसक नहीं थी, कोई ताजा टूट फूट नहीं हुई, बस एक ठहरी हुई धड़कन, एक थमी हुई सांस, जैसे अंदर का सहरा ये मान चुका हो कि कुछ बारिशें सिर्फ यादों में बरस सकती है। मैंने सोचा शायद कुछ वापसियों का मकसद छूट देना नहीं हुआ, वो तो हमें ये समझाने आती है कि हम अब बदल चुके हैं, हम पहले जैसे नहीं रहे। पहले हम जख्मों को कहानियां समझते थे, अब कहानियों को धोखा लगे। पहले हम दिल को आवाज देते थे, अब खामोशी को घर बना लिया है। शायद यही वक्त का तरीका बना करने का, हमें मजबूत बनाने का। रात गहरी होती गई और मैंने देखा कि चांद की रोशनी खिड़की से गुजर कर मेरे अभी रास्ता ढूंढ रही हो। मैंने अपनी अखियों में उन लम्हों की गिरनी मासूकी में छुपाए थे, जो भी तकलीफें थे मोरे आपस डाल की धूल बन चुके थे। मैंने दिल ही दिल में कहा
रात मैंने सोचा मोहब्बत का सफर भी अजीब है। कभी एक पल में पूरे वजूद को तोड़ देता है और कभी सारी और लगे से छोड़ने पर भी खामोश रहता है। शायद उसी खामोशी में सुकून का एक हिस्सा छुपा होता है। शायद उसी ठहराव में अंदर का शूर ख्वाबिदा हो जाता है। और शायद इसी लम्हे हम जान पाते हैं कि दिल इतना कुछ सीख चुका है। कुटी बड़ी कचापेने मिलाइने न हाpas palide apene kuchigi dorkus didiyo kori guitiye utesultete lekaken rakene na echi साचा ये सोने से निकोमारी चिन्तारे Parinane buçekne stai roç ore na hereda और जब रात आगे बढ़ी मैंने महसूस किया कि कुछ वापसियों के साथ मेरे जख्म नहीं आते वो तो पुराने जख्मों की राख में हल्की सी हवा बनकर दिल को याद दिलाती है कि कुछ कहानियां खत्म नहीं होते बस हंसता हंसता अपना रंग बदल लेती हैं। थोड़ा भी ऐसी थी खामोश मठम जैसे आसमान ने अपने सारे सवाल किसी तारे के सफर कर दिए हूँ। मैं खिड़की के पास खड़ा हवा की नरम मस में उसकी वासीते का कुछ तैरने गोश्त छुड़ू रहा था। अजीब बात ये थी कि दिल में कोई नई कसक नहीं थी, कोई ताजा टूट फूट नहीं हुई, बस एक ठहरी हुई धड़कन, एक थमी हुई सांस, जैसे अंदर का सहरा ये मान चुका हो कि कुछ बारिशें सिर्फ यादों में बरस सकती है। मैंने सोचा शायद कुछ वापसियों का मकसद छूट देना नहीं हुआ, वो तो हमें ये समझाने आती है कि हम अब बदल चुके हैं, हम पहले जैसे नहीं रहे। पहले हम जख्मों को कहानियां समझते थे, अब कहानियों को थोड़ा खिलते। पहले हम दिल को आवाज देते थे, अब खामोशी को घर बना लिया है। शायद यही वक्त का तरीका बना करने का, हमें मजबूत बनाने का। रात गहरी होती गई और मैंने देखा कि चांद की रोशनी खिड़की से गुजर कर मेरे अभी रास्ता ढूंढ ही हाँ मैंने अपनी हथेलियों में उन लम्हों की गिरनी मासूकी में छुपाए थे। जो भी तकलीफ देते हैं वो आपस डाल की धूल बन चुके थे, मैंने दिल ही दिल में कहा कुछ वापसी का शुक्रिया भी अदा करना चाहिए, क्योंकि वो हमें दिखाती है कि दर्द अब दर्द नहीं आ। इस रात मैंने सोचा मोहब्बत का सफर भी अजीब है। कभी एक पल में पूरे वजूद को तोड़ देता है और कभी सारी और लगे से छोड़ने पर भी खामोश रहता है। शायद उसी खामोशी में सुकून का एक हिस्सा छुपा होता है। शायद उसी ठहराव में अंदर का शूर ख्वाबिदा हो जाता है। और शायद इसी लम्हे हम जान पाते हैं कि दिल इतना कुछ सीख चुका है। कुटी बड़ी कचापेने मिलाइने न हाpas palide apene kuchigi dorkus didiyo kori guitiye utesultete lekaken rakene na echi साचा ये सोने से निकोमारी चिन्तारे Parinane buçekne stai roç ore na hereda
और जब रात आगे बढ़ी मैंने महसूस किया कि कुछ वापसियों के साथ नए जख्म नहीं आते, वो तो पुराने जख्मों की राख में हल्की सी हवा बनकर दिल को याद दिलाती है कि कुछ कहानियां खत्म नहीं होते, बस हंसता हंसता अपना रंग बदल लेती हैं। वो रात भी ऐसी थी खामोश मढ़म, जैसे आसमान ने अपने सारे सवाल किसी तारे के सफर कर दिए हूँ। ले खिड़की के पास खड़ा हवा की नरम मस में उसकी वासीटे का कुछ तैरने गोश्त छुड़ू रहा था। अजीब बात ये थी कि दिल में कोई नई कसक नहीं थी, कोई ताजा टूट फूट नहीं हुई, बस एक ठहरी हुई धड़कन, एक थमी हुई सांस, जैसे अंदर का सहरा ये मान चका हो कि कुछ बारिशें सिर्फ यादों में बरस सकती है। मैंने सोचा शायद कुछ वापसियों का मकसद छूट देना नहीं हुआ, वो तो हमें ये समझाने आती है कि हम अब बदल चुके हैं, हम पहले जैसे नहीं रहे। पहले हम जख्मों को कहानियां समझते थे, अब कहानियों को थोड़ा खिलते। पहले हम दिल को आवाज देते थे, अब खामोशी को घर बना लिया है। शायद यही वक्त का तरीका बना करने का, हमें मजबूत बनाने का। रात गहरी होती गई और मैंने देखा कि चांद की रोशनी खिड़की से गुजर कर मेरे अभी रास्ता ढूंढ गई। हाँ मैंने अपनी अखियों में उन लम्हों की किरनी मासूकी में छुपाए थे, जो भी तकलीफें थे वो आपस डाल की धूल बन चुके थे। मैंने दिल ही दिल में कहा कुछ वापसी का शुक्रिया भी अदा करना चाहिए, क्योंकि वो हमें दिखाती है कि दर्द नहीं आ। इस रात मैंने सोचा मोहब्बत का सफर भी अजीब है, कभी एक पल में पूरे वजूद को तोड़ देता है और कभी सारी और हल्के से छूने पर भी खामोश रहता है। शायद उसी खामोशी में सुकून का एक हिस्सा छुपा होता है, शायद उसी ठहराव में अंदर का शूर ख्वाबिदा हो जाता है, और शायद इसी लम्हे हम जान पाते हैं कि दिल इतना कुछ सीख चुका है। कुटी बड़ी कचा पेने मिलाइने नहा पास पाली दे पेने ये कुछ गिर पिछले दियो कोरी कोई ते ये पे सल्टते लका केन रखने ना ये छुपत साचा ये सोने सनी तुम्हारी चिंतारे करे ना ने पुछने स्टाइल रोच और ना है ना। और जब रात आगे बढ़ी मैंने महसूस किया कि कुछ वापसियों के साथ नए जख्म नहीं आते, वो तो पुराने जख्मों की राख में हल्की सी हवा बनकर दिल को याद दिलाती है कि कुछ कहानियां खत्म नहीं होते, बस हंसता हंसता अपना रंग बदल लेती हैं। वो रात भी ऐसी थी खामोश मढ़म, जैसे आसमान ने अपने सारे सवाल किसी तारे के सफर कर दिए हूँ। ले खिड़की के पास खड़ा हवा की नरम मस में उसकी वासीटे का कुछ तैरने गोश्त छुड़ू रहा था। अजीब बात ये थी कि दिल में कोई नई कसक नहीं थी, कोई ताजा टूट फूट नहीं हुई, बस एक ठहरी हुई धड़कन, एक थमी हुई सांस, जैसे अंदर का सहरा ये मान चका हो कि कुछ बारिशें सिर्फ यादों में बरस सकती है। मैंने सोचा
शायद कुछ वापसियों का मकसद छूट देना नहीं हुआ। वो तो हमें ये समझाने आती है कि हम अब बदल चुके हैं, हम पहले जैसे नहीं रहे। पहले हम जख्मों को कहानियां समझते थे, अब कहानियों को धोखा खिलते। पहले हम दिल को आवाज देते थे, अब खामोशी को घर बना लिया है। शायद यही वक्त का तरीका बना करने का, हमें मजबूत बनाने का। रात गहरी होती गई और मैंने देखा कि चांद की रोशनी खिड़की से गुजर कर मेरे अभी रास्ता ढूंढ रही हो। मैंने अपनी अखियों में उन लम्हों की गिरनी मासूकी में छुपाए थे। जो भी तकलीफें थे वो आपस डाल की धूल बन चुके थे। मैंने दिल ही दिल में कहा कुछ वापसी का शुक्रिया भी अदा करना चाहिए, क्योंकि वो हमें दिखाती है कि दर्द नहीं आ। इस रात मैंने सोचा मोहब्बत का सफर भी अजीब है। कभी एक पल में पूरे वजूद को तोड़ देता है और कभी सारी और लड़के से छोड़ने पर भी खामोश रहता है। शायद उसी खामोशी में सुकून का एक हिस्सा छुपा होता है। शायद उसी ठहराव में अंदर का शूर ख्वाबिदा हो जाता है। और शायद इसी लम्हे हम जान पाते हैं कि दिल इतना कुछ सीख चुका है। कुटी बड़ी कचा पेने मिलाई ने नहा पास पाली गया पेने ये कुछ स्थिति कोरी कोई ते सलते लेकिन रखने नहीं छुपत साचा ये सोने सनी तुम्हारी चिंतारे करे नाने पुछने स्ताए रोच और ना है ना। और जब रात आगे बढ़ी मैंने महसूस किया कि कुछ वापसियों के साथ मेरे जख्मी आते वो तो पुराने जख्मों की राख में हल्की सी हवा बनकर दिल को याद दिलाती है कि कुछ कहानियां खत्म नहीं होते, बस हंसता हंसता अपना रंग बदल लेती हैं। थोड़ा भी ऐसी थी खामोश मढ़म, जैसे आसमान ने अपने सारे सवाल किसी तारे के सफर कर दिए हूँ। मैं खिड़की के पास खड़ा हवा की नरम मस में उसकी वासीटे का कुछ तैरने गोश्त छुड़ू रहा था। अजीब बात ये थी कि दिल में कोई नई कसक नहीं थी, कोई ताजा टूट फूट नहीं हुई, बस एक ठहरी हुई धड़कन, एक थमी हुई सांस, जैसे अंदर का सहरा ये मान चुका हो कि कुछ बारिशें सिर्फ यादों में बरस सकती है। मैंने सोचा शायद कुछ वापसियों का मकसद छूट देना नहीं हुआ। वो तो हमें ये समझाने आती है कि हम अब बदल चुके हैं, हम पहले जैसे नहीं रहे। पहले हम जख्मों को कहानियां समझते थे, अब कहानियों को धोखा खिलते। पहले हम दिल को आवाज देते थे, अब खामोशी को घर बना लिया है। शायद यही वक्त का तरीका बना करने का, हमें मजबूत बनाने का। रात गहरी होती गई और मैंने देखा कि चांद की रोशनी खिड़की से गुजर कर मेरे अभी रास्ता ढूंढ रही हो। मैंने अपनी अखियों में उन लम्हों की गिरनी मासूकी में छुपाए थे। जो भी तकलीफें थे वो आपस डाल की धूल बन चुके थे। मैंने दिल ही दिल में कहा
वापसी का शुक्रिया अदा करना चाहिए, क्योंकि वो हमें दिखाती है कि दर्द नहीं यार। इस रात मैंने सोचा मोहब्बत का सफर भी अजीब है। कभी एक पल में पूरे वजूद को तोड़ देता है, और कभी सारी उम्र किसे छोने पर भी खामोश रहता है। शायद उसी खामोशी में सुकून का एक हिस्सा छुपा होता है, शायद उसी ठहराव में अंदर का शूर ख्वाबिदा हो जाता है, और शायद इसी लम्हे हम जान पाते हैं कि दिल इतना कुछ सीख चुका है। कुटी बड़ी कचापने मिलाइने नहा पास पाली गया पहले ये कुछ स्थिति कोरी कोई ते सुलटते लेकिन रखने नहीं छुपत साचा ये सोने से तुम्हारी चिंता है, पर नाने बुझने स्ताए रोच और ना है ना। और जब रात आगे बढ़ी मैंने महसूस किया कि कुछ वापसियों के साथ मेरे जख्म नहीं आते, वो तो पुराने जख्मों की राख में हल्की सी हवा बनकर दिल को याद दिलाती है कि कुछ कहानियां खत्म नहीं होते, बस हंसता हंसता अपना रंग बदल लेती हैं। वो रात भी ऐसी थी खामोश मढ़म, जैसे आसमान ने अपने सारे सवाल किसी तारे के सफर कर दिए हूँ। ले खिड़की के पास खड़ा हवा की नरम